दोस्तों ये जोशीना सिरप जो कि नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए, गले के इन्फेक्शन के लिए बहुत तेज़ी से काम करता है। बंद नाक को सही करता है। जोशीना सिरप जो कि हमदर्द कंपनी का है, नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए बहुत अच्छा काम करता है। गले के इन्फेक्शन के लिए काम करता है। ये 4 जड़ी बूटी से बनाया गया है। मुलेठी, उन्नाब, अमलताश और तुलसी, इन 4 जड़ी बूटी से बनाया गया है। इसका लेने का तरीका है, सुबह खाली पेट गुनगुने पानी से 2-2 चमची, रात को सोते टाइम गुनगुने पानी से 2-2 चमची, बच्चे से लेके बूढ़े तक ये काम करता है।